हेलो गाइस, तो क्या हाल चाल है आपके। तो गाइस मैं आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ में आपके लिए। तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने 3 महीने से वो वीडियो अपलोड नहीं करी है। तो गाइस वो कुछ मेरा इशू रहा था, तो इस वजह से मैंने जो है वीडियो अपलोड नहीं कर पाई 3 महीने से। तो कोई बात नहीं, अब लेके आ गया ना वीडियो, तो अब वॉच करो मेरी वीडियो को। तो गाइस मैंने अभी कुछ दिन पहले जो है एक LG की वॉशिंग मशीन बाय करी थी, जो कि मेरे पास जो है वो है LG की टॉप लोड 8 kg की वॉशिंग मशीन है। तो आज मैं उसका जो वो रिव्यू लेके आया हूँ कि आपको जो है ये वॉशिंग मशीन बाय करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, कि इस प्राइस में ये मशीन जो है वो अच्छा काम करती है नहीं करती है। तो चलो फिर वीडियो को जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले इसमें मैं बात करना चाहूँगा इसमें जो है वो कपड़े धोने की क्वालिटी जो है वो कैसी है, मतलब कपड़े साफ़ होके निकलते हैं या फिर नहीं। अगर आपने जो है कोई सफ़ेद कपड़ा उसमें डाल रखा है तो वो कपड़ा जो है बिल्कुल साफ़ निकलेगा या फिर नहीं निकलेगा, कुछ दाग वगैरह कुछ रह तो नहीं जाएगा कहीं सफ़ेद कपड़ों में। तो ऐसा गाइस बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। आपके जो है कपड़े बिल्कुल एकदम साफ़ चकाचक जगमगाते हुए कपड़े निकलेंगे, जो कि आप पहन के फिर जा सकते हो। तो ये तो बिल्कुल मत सोचना कि इसमें जो है कपड़े गंदे निकलेंगे या फिर थोड़े से भी, मतलब कुछ भी आपको ये देखने को मिलेगा। थोड़ा सा भी अगर दाग जो है वो भी आपको नहीं देखने को मिलेगा, बिल्कुल एकदम साफ़ कपड़े जगमगाते हुए कपड़े आपको देगी निकाल के। तो ये बात जो है मुझे भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी और आपको भी जो है ये बात काफ़ी ज़्यादा सुन के अच्छी लगी होगी। अगर आप लेना चाहते हैं कि ये वाली वॉशिंग मशीन, तो लिंक इसका जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप इसे फ्लिपकार्ट और अमेज़ोन दोनों से परचेज़ कर सकते हैं, तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में। इस मशीन का तो मेन काम तो कपड़े धोना ही होता है ना। तो धोने में तो मतलब कि बिल्कुल भी मशीन में कोई भी दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से कपड़े जो है आपको निकाल के देगी, एकदम साफ़ कपड़े आपको जो वो निकाल के देगी। अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो गाइस यार ये मतलब ऊपर से इसमें एक ग्लास दे रखा हुआ है और साइड में जो है एक टिन टिन का जो है फ्रेम दे रखा है। और ग्लॉसी फिनिश में जो है अभी इसका मैंने ये कलर आप देख सकते हैं कि मैंने जो है अभी बाय करी है, वो है एक मेटल फ्री सिल्वर कलर एक आता है उसमें, वो है मेरे पास अभी। तो ये भी काफ़ी अच्छा कलर है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी जो काफ़ी ज़्यादा मस्त है, कोई भी इसमें भी इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। और ऊपर का जो ग्लास है वो भी काफ़ी ज़्यादा टफ ग्लास है, तो एकदम से इस पर स्क्रैचेस वगैरह भी जो है वो बिल्कुल नहीं पड़ेंगे। तो अब जो है स्पेसिफिकेशन के बारे में भी थोड़ी बहुत बात कर ली जाए, तो स्पेसिफिकेशन में तो कोई भी कमी नहीं है इसमें, क्योंकि ये फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। आपको बस एक बार कपड़े डालने हैं, बटन दबाना है, बाकी सब काम ये जो है अपने आप कर लेती है। और इसमें आपको जो है वो टब भी क्लीन करना पड़ता है, क्योंकि ज़्यादा अगर आप जो है कपड़े धोते हो रोज़ रोज़, तो 1 महीने में एक बार टब क्लीन तो ज़रूर कर लेना चाहिए आपको। तो उसमें एक टब क्लीन का ऑप्शन होता है, तो आप जो है उसमें टब क्लीन पे जाएंगे तो वहाँ पे जो है 1 घंटे 44 मिनट का टाइम दिखा दे, यानी कि 1 hour 44 minutes का जो है वो टाइम दिखा देगा। तो उसमें जो है उतनी देर में आपका जो है पूरा टब क्लीन हो जाएगा। तो आपको जो है इसमें 1 महीने के बाद टब क्लीन तो वो है वो करना ही पड़ेगा, वो तो होता है हर वॉशिंग मशीन में होता है। तो ये कोई भी दिक्कत तो है नहीं। बात कर लेते हैं कि इसके स्पिन के बारे में। स्पिन यानी कि कपड़े जो है आपको सूखते हैं ना उसी में मशीन में, तो उसके बारे में जो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो स्पिन क्वालिटी मतलब कि एक नंबर है। अगर आप लो पे करेंगे तो मतलब कि हल्के फुल्के गीले रहेंगे, मिड पे करेंगे तो मतलब थोड़े बहुत बिल्कुल बहुत थोड़े बहुत गीले रहेंगे, और अगर आपने हाई पे कर दिया तो भाई कुछ मतलब गीला आपको पता ही नहीं चलेगा, पूरे कपड़े बिल्कुल सूखे हुए निकलेंगे। ये बात मुझे मतलब काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव लगी इस वॉशिंग मशीन की, कि पूरे कपड़े जो है बहुत ढंग से सुखा के देती है आपको। और बस इसमें अगर आप हाई पे करेंगे तो एक दिक्कत और हो जाती है कि इसका जो कपड़े हैं वो गुजल जाते हैं, एक तरह से गुजलना मतलब कि एकदम सिमट जाते हैं पूरे। तो इसमें जो है आपको एक बार आयरन या प्रेस जो है वो आपको करनी पड़ेगी, तभी जो है आपके कपड़े जो है सही होंगे, पहनने लायक होंगे। लेकिन अगर आप हाई पे इसको करते हैं तो वो जो है काफ़ी ज़्यादा गुजल जाते हैं कपड़े, यानी कि दब जाते हैं कपड़े ना, एकदम घूमते हैं तो वैसे हो जाते हैं, सिमट जाते हैं कपड़े। तो इस वजह से जो है उन पर काफ़ी ज़्यादा लाइनें सी बन जाती है, तो आपको जो इस पर प्रेस करनी पड़ेगी। और मिड पे और लो पे जो इतना ज़्यादा कुछ नहीं होता, आप ऐसे भी पहन सकते। और मुझे इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात लगी, इसका जो ऊपर का ये जो ढक्कन है ना, ये ढक्कन कह सकते हो आप इसे, या फिर ये जो है ये ग्लास का जो बना हुआ है इसका, ये जो है एकदम से अगर आपसे ऊपर से छूट भी है तो एकदम भड़ाक से एकदम नीचे नहीं गिरेगा आके, एकदम से नहीं नीचे गिरेगा, वो स्लोली स्लोली अपने आप जो है वो डाउन होते हुए आएगा और अपने आराम से धीरे से बंद हो जाएगा। तो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात लगी है मेरे को। और इसके अगर बात करें हम कि टाइम कितना लेती है कपड़े धोने में, तो टाइम तो मतलब जितनी वॉशिंग मशीन लेती है उतना एवरेज ही टाइम लेती है, ना ज़्यादा कम
ना ज़्यादा टाइम लेती है, मतलब ठीक ठाक टाइम लेती है। वैसे भी वॉशिंग मशीन जो है टाइम लेती है थोड़ा बहुत कपड़े को धोने में, तो टाइम तो भाई लेती है वॉशिंग मशीन, ना ज़्यादा ना कम, ठीक ठाक टाइम लेती है। लेते कि आपको जो ये वॉशिंग मशीन लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए, तो गाइस डेफिनेटली आपको ये वॉशिंग मशीन लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी स्पेसिफिकेशंस है और आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। 6 kg की, 7 kg की, मेरे पास 8 kg की है, तो आप 8 kg की भी ले सकते हैं। मैंने 8 kg की इसको सेल में बाय करा था, ये 25,000 की मुझे पड़ी थी, और आप जो है 25,000 में और क्या ही मतलब कि चाहेंगे। काफ़ी ज़्यादा अच्छी वॉशिंग मशीन है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलते हैं जैसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।